Good morning, my dear students. Again, you are welcome to my YouTube channel, Literary Chamber, and especially you are welcome to my English classes. Okay, this is your host, Mohammad Saad, PGT English, just before you. And some of my well-wishers, who are following here, I have given their feedback in the sense that I should narrate the things in Hindi language. See, my dear, I have a request to you people. अगर हम लोग इस इंग्लिश क्लास में अपनी इंग्लिश लैंग्वेज को अपनी है वोकैब को अपने ग्रामर को इम्प्रूव नहीं करेंगे तो फिर कहाँ पर करेंगे. हमारे पास इंग्लिश सीखने में यही सबसे बड़ी दिक्कत है कि हम फिर से इंग्लिश को अपनी भाषा में तब्दील करना चाहते हैं. देन इट मेक्स अगेन आवर ओन रीजनल लैंग्वेज आर लोकल लैंग्वेज एंड इंग्लिश रिमेन्स असाइड. सो माय डियर स्टूडेंट्स, यू शुड बी पेशेंट. इट विल टेक यू सम टाइम टू अंडरस्टैंड इट, बट मीनवाइल यू शुड बी impatient and you should be attentive here so that you get the things gradually. Okay dear, so without wasting any time, let us go to the topic, that is voice of the verb. Okay my dear students, I'm here with this topic today. I hope you'll enjoy it. Okay, so what is this voice of verb? It is not sound. जैसे कि हम voice से कभी-कभी sound भी समझते हैं. No, it is actually one of the characteristics of verb. जो verb की characteristics है, यानी नंबर है, पर्सन है, वॉइस है, मूड है, टेंस है, तो इन पांच फीचर्स में से, इन पांच एट्रीब्यूट्स में से एक नंबर यही है, वॉइस भी है. सो लेट अस अंडरस्टैंड देम ब्रीफली इन अ नटशेल. ओके, व्हाट इज मीन्ड बाय नंबर? नंबर मीन्स सिंगुलर एंड प्लूरल. दैट मीन्स अभी तक हमने शायद सुना था कि नाउन्स में सिंगुलर प्लूरल होते हैं, लेकिन आज मैं आपको बताता चलूं कि वर्ब्स में भी सिंगुलर प्लूरल होते हैं. वो तो मैंने आपको सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के टाइम बताया है, द वर्ब्स दैट टेक एस आर ई एस हैं इन देयर फर्स्ट व्हाट वी से सिंपल प्रेजेंट वर्जन, तो दैट आई डोंट कॉल द सिंगुलर वर्ब्स. एंड हैं द वर्ब्स दैट डोंट टेक एस आर ई एस हैं, तो दे आर कॉल्ड प्लूरल वर्ब्स. इट मीन्स देयर इज द व्हाट वी से रिगार्ड ऑफ नंबर इन वर्ब्स. ओके, नेक्स्ट इज पर्सन. This is again, these two terms are here, interlinked, number and person. यानि हम जब subject verb agreement का rule पढ़ते हैं तो हम कहते हैं कि verb must agree with its subject in number and person. Number and person. यानि अगर मतलब subject singular है तो verb भी singular होना चाहिए, अगर subject plural है तो verb भी plural होना चाहिए. Then it is person. What is meant by person? Person is actually the person of pronoun. That is first person, second person, third person. So accordingly you use the verb forms. Okay, let it be. Next is now voice. But before I go to voice, because this is our core topic here, I go to mood. जैसे कि आप लोग हैं समझते हैं mood, ये आम मतलब this is not going to be the mood that we talk in our daily life. मेरा mood नहीं है वो करने का, ये नहीं. This is actually what we say transitive and intransitive mood. Transitive and intransitive mood. Okay, what is that? When the verb involves both the subject and as well as object. जब verb में दोनों चीज involve हो जाते हैं, subject भी object भी, तो we say the verb is transitive. Or we can say precisely when the action passes from a subject to an object. जब एक subject से है, यहाँ पर मैं एक थोड़ा सा brief है, इसका diagram बनाता हूँ. S plus V plus O. यानी इफ दिस एक्शन पासिस फ्रॉम सब्जेक्ट टू एन ऑब्जेक्ट देन दिस इज कॉल्ड एन ट्रांजिटिव वर्ब. दिस इज कॉल्ड ट्रांजिटिव वर्ब. ओके डियर, अगर ऐसा होता, अगर नहीं होता है तो इफ देयर इज नो इन्वॉल्वमेंट ऑफ ऑब्जेक्ट देन इट इज कॉल्ड इंट्रांजिटिव. सी दिस इज सिंपल सी बात है. तो उसके बाद टेंस है. टेंस के तो हमने इसके मुतलिक दो चार लेक्चर्स तो मैंने इस पर डिलीवर किए हैं, तो आई थिंक ऑल इज डन. इफ देयर इज स्टिल एनीथिंग that remains to be done, you will please give me feedback and I am at your service, no problem. Tenses में हम बस ये पढ़ते हैं कि किस तरह हम इस टेंस का यूज करेंगे इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ इंग्लिश ग्रामर. तो especially when it is talk of our examination, किस तरह हम एक verb form का सही यूज करेंगे, सही इस्तेमाल करेंगे, that is mentioned in the tenses and that we have learned here. Okay, now it is the today's topic is voice. हमारा आज का टॉपिक जो है वो वॉइस है. ओके, व्हाट इज दिस वॉइस? ना मैंने अभी भी बोला वॉइस ये साउंड नहीं है, पता कि वॉइस का एक मतलब है साउंड भी, लेकिन जैसे कि हम किसी को शख्स को फोन पे बोलते हैं योर वॉइस इज नॉट क्लियर टू मी, हैं मैं आपकी आवाज सही तरीके से नहीं सुन पा रहा हूं, तो दैट एट दैट टाइम इट मीन्स साउंड. बट हियर इट इज नॉट साउंड. सी माय डियर, यू शुड बी पर्टिकुलर हियर.
This voice actually describes a relationship between, if we say precisely, the action or state, that the verb expresses, and the participant is identified by this arguments, subject and object. तो यहां पर हमें समझना है नटशेल में, डेफिनेशन थोड़ा टिपिकल लगती है लेकिन है ज्यादा सख्त भी नहीं है. इट इज दिस वॉइस डिस्क्राइब्स अ रिलेशनशिप बिटवीन द एक्शन और स्टेट ऑफ बीइंग, व्हाट वी से, क्योंकि ये दो वर्ब का ये काम है. दैट द वर्ब एक्सप्रेसेस, जो वर्ब दिखाता है, या ये दो चीजें यहां पर समझनी है, एक तो एक्शन दिखाता है और दूसरा स्टेट ऑफ बीइंग भी दिखाता है. यानी दिस इज द फंक्शन ऑफ वर्ब, इट डिनोट्स action as well as what we say state of being. Okay, that the verb expresses and the participant is identified by this arguments or un participants. मतलब यहाँ पर बात हो रही है relationship किन के बीच में है. एक तो है action और है दूसरी है मतलब जो इसके participants है जिनको identify करते हैं arguments, यानी that is subject and object here. आर्ग्यूमेंट जो है ये लिंग्विस्टिक टर्म है, ये आर्ग्यूमेंट नहीं है फिलॉसफी और साइकोलॉजी जहां पर हम कहते हैं आर्ग्यूमेंट से बहस मुबहसा, नो, इट इज इन लिंग्विस्टिक्स. इट मींस व्हाट वी से अरेंजमेंट इन एन एक्सप्रेशन दैट हेल्प्स कंप्लीट द मीनिंग, उसको हम कहते हैं आर्ग्यूमेंट. तो ओके डियर माय स्टूडेंट, तो हम प्रिसाइजली ये समझेंगे कि ये असल में एक रिलेशनशिप बताती है एक्शन और सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट, सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट बीच और वर्ब के बीच, यानी एक तरफ से वर्ब एक तरफ से सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट, इन के बीच में एक जो रिलेशनशिप एग्जिस्ट हुआ करती है उसको एक्सप्रेस करती है. व्हाट इज दैट इज वॉइस, वो वॉइस है जो उसको एक्सप्रेस करती है. ओके, सो लेट अस गो टू द कंसेप्ट वॉइस एंड व्हाट इज है नाउ दिस वॉइस. यूजुअली नाउ वी हैव अंडरस्टूड इट्स डेफिनेशन, द रिलेशनशिप बिटवीन एक्शन एंड सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट. That are it is what we say participants. Okay, so what is the active and what is the passive? Before going to it, we shall go to the background of this voice of the word. Why come it has come? Okay, dear. Okay, you're welcome again. See, my dear, I was telling you the background of this voice. First of all, we should know that it is in Greek. In Greek, it is called diathesis. Greek language में इस voice को diathesis कहते हैं, जहाँ पर इसका मतलब बनता है arrangement और condition. तो वहाँ पर उस Greek में active voice को inertial कहते हैं, passive को pathos कहते हैं, and there is one more voice that is middle, जिसको हम mesotis कहते हैं. यानी in Greek language this voice has three constituents. The one is active, next is passive, and one more is middle. Okay, in Latin language there are only two voices, that is active and passive. And I should have tell you here, in this Latin language this active is called activum and passive is called passivum. Okay dear students, now let us go to the main topic here. Okay, now voice, and it is tones. Usually all of us know it very well, this voice has two types, one is active and next is passive. Okay dear students, now what are the main types of this voice? One is active and next is passive. Now what is meant by active and what is meant by passive? See my dear, you see here, when the subject is agent or door of action. तो यहां पर हमें याद रखना है, जब subject agent होता है या door of action होता है, जब subject मतलब agent होता है या door of action होता है, यानी we can say in other words, when the subject is directly involved in performing the action, when the subject is directly involved in performing the action, we say it is active voice. And in contrast to this, when the subject is just a recipient, of what is being done, so we say it is passive voice. The verb is in passive voice. Okay dear students, now what is the technical issue before us? We have to consider
that. You know, simply in our examination, we shall not be asked about these things, what is going to be the definition, what is going to be the background. No, we shall be asked to change from active to passive. And for that, we have certain rules to follow. हमारे पास उसके लिए कुछ नियम है जिनको हमें जिनका पालन हमें करना पड़ता है while changing from active to passive. So let us go to those very rules here. I hope you will enjoy it. Okay, dear students. Okay, dear students, you be here. I'm just telling you about the change of active into passive and how it goes with regard to tense. Well, first of all, we have present version, yani present simple version. Kyunki tense is different hai, 4 into 3, that means 12 in all, 12 total mein hai, to 12 ke structure bhi alag alag hai. तो चेंज भी अलग अलग हो जाएगी, चेंज भी अलग. इट विल नॉट गेट कंप्लीट हियर इन द सिंगल लेक्चर, इट विल टेक अस सम मोर क्लासेस आई थिंक. तो इसलिए आज हम प्रेजेंट सिंपल को देखेंगे कि ये कैसे चेंज हो जाता है. ओके डियर, लेट अस कंसंट्रेट हियर. सी माय डियर, व्हेन वी टॉक ऑफ सिंपल प्रेजेंट, द एक्टिव स्ट्रक्चर इज सब्जेक्ट प्लस पुश फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट. ये आप सबको मालूम है, लेकिन जब हम इसको पैसिव वॉइस में चेंज करते हैं तो इसमें शिफ्ट तो हमने बता दिया है इन जनरल शिफ्ट. अब ये पर्टिकुलर शिफ्ट क्या है, दिस ऑब्जेक्ट विल कम हियर. ओके, इतना तो सिंपल है. एंड दिस फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब विल रिमेन हियर, बट बिफोर इट वी शैल यूज हियर बी ऑब्जर्वरी वर्ब बी एंड प्लस मेन वर्ब या प्रिंसिपल वर्ब जिसको हम कहेंगे फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस. अब ये सब्जेक्ट उधर चला जाएगा, लेकिन अभी मैं इसके बारे में बोल रहा था नॉट इन दिस ओरिजिनल फॉर्म बट इन ऑब्जेक्टिव वर्जन, बट इन ऑब्जेक्टिव वर्जन. ओके, हाउ इट गोज, लेट अस टेक सम एग्जांपल्स. आई राइट नॉवेल्स, आई राइट नॉवेल्स. ओके, द नॉवेल्स आर written by me, novels are written by me. यहां पर आप समझेंगे, यहां पर अगर बी था तो आर कहां से आते हैं, आर नहीं है, बता चुका हूं while dealing with the tenses कि इस बी के हैं, ये है वो फॉर्म है जिसकी जिसके derivative सात है वर्ब और ये समेत आठ बन जाती है. तो है sometimes we say mother verb, तो है क्योंकि ये सात बच्चों को और जन्म देती है, तो इसलिए इस बी के वर्जन जो है प्रेजेंट में इज एम आर, तो ये उन्हीं में से भी इस्तेमाल कर रहा हूं. जब पास्ट में चले जाएंगे तो वाज वेर बनेगा, तो जब कंटिन्यूस में चले जाएंगे तो बीन बीन बन जाएगा. ओके डियर, सो आई हैव राइट नॉवेल्स, नॉवेल्स आर रिटन बाय मी, नॉवेल्स आर रिटन बाय मी. सो दीज नॉवेल्स इट इज सब्जेक्ट हियर, इट केम हियर. ओके, देन ऑब्जर्वरी वर्ब आर एंड व्हाट हैपेंड टू दिस वर्ब, इट वाज हियर first form of verb and here it got changed into this word, this got changed into third form. Sorry, I had written here first form, it is actually third form of verb. So you should remember it, when we get this simple present converted into passive voice, we use object plus helping verb be and third form of verb plus subject, but in objective version, but in objective version. Jaise ki yahan par hai, aapko
पता चला होगा कि दिस आई गॉट कन्वर्टेड टू मी, दिस आई गॉट कन्वर्टेड टू मी. ओके, लेट अस टेक सम मोर एग्जांपल्स. ही रोट ए पोएम, ही रोट ए पोएम. A poem was written by him. Okay, a poem was written by him. He wrote a poem. Change. Yeah? Notice the change. He, him. Relation. Wrote. Written. Before it was. And a person came here. यानी that became here subject. हाँ, he wrote a poem. मैंने हाँ, a poem became here the subject. Then हाँ, there is was हाँ, version of this what we say B past version and written third form of verb and agent हाँ, by that is and then it is objective version of he that is him. Okay, I think हाँ, it is now clear. When it is talk of simple present, we can take so many examples. We can take so many examples. अब मसला है, यहां पर एक मसला पैदा हो जाता है. अगर कभी हमारे पास मतलब ऐसा सेंटेंस आता है जिसमें पीछे से मतलब ऑब्जेक्ट लगा ही नहीं है, तो sometimes such miscellaneous cases are put before us. For example, a bird flies. A bird flies. अब ये तो इंट्रांसिटिव है, इसको हम पैसिवाइज कैसे कर सकते हैं. अगर आप एक्टिव इस एक्टिवाइज पैसिवाइज का थोड़ा बैकग्राउंड पढ़ेंगे कहीं से भी किसी भी रिसोर्स से, तो आपको वहां पर पता चलेगा. वो लिखते हैं कि असल में एक्टिव जो पैसिव वॉइस वर्जन है वो सिर्फ ट्रांसिटिव का बनता है, लेकिन कभी कभार हम इंट्रांसिटिव का को भी पैसिवाइज करते हैं. जैसे कि हम लिखते हैं ए बर्ड फ्लाइज इज एक्टिव वॉइस, तो इसको हम कभी पैसिवाइज भी करते हैं तो कैसे करेंगे उस मतलब लिहाज से हमें कुछ और चीजें याद रखनी जो इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपके साथ डिस्कस करूंगा. सो आई थिंक दिस इज सफिशिएंट फॉर हर टुडेज क्लास एंड इंशाल्लाह इन नेक्स्ट वीडियो लेक्चर्स आई शुड कम विद मोर एंड मोर इन्फॉर्मेशन विद यू फॉर यू एंड सो यू बी कनेक्टेड टू अस टू वॉच शेयर एंड सब्सक्राइब टू इट. ओके, थैंक यू.